આવા જ મક્કમનના અંકલેશ્વર વાલીયા રોડ પર આવેલા સ્કૂલના પચાસ વર્ષીય શિક્ષિકાને દેશ વતી આરાષ્ટ્રીય સ્વિમિંગમાં બસો વચ્ચે ભારતનો તિરંગો સિદ્ધિ મેળવી છે નવ વર્ષની ઉંમરે સ્વિમિંગ શરૂ કરી ઓગણીસો એકાણું સુધી નેશનલ સ્વિમિંગ ખેલાડી તરીકે મેડલ મેળવવાની સિદ્ધિ મેળવનાર વેટા ઠીલ અંકલેશ્વર આવ્યા બાદ સ્વિમિંગ છોડી દીધું હતું જે બાદ બે હજાર ચૌદમાં પુત્રના આગળથી સ્વિમિંગની પુનઃ શરૂઆત કરી નેશનલ લેવલ ઉપર રાજકોટ ખાતે ભાગ લઈને ગોલ્ડ ગોલ્ડ મેડ મેડલ મેળવી આજે બે હજાર ચોવીસ સુધી પ્રતિવર્ષ નેશનલ લેવલ ગોલ્ડ અને સિલ્વર મેડલ મેળવી રહ્યા છે તાજેતરમાં નેશનલ લેવલ ટાઈમિંગ સાથે સ્વિમિંગ કરી આંતરરાષ્ટ્રીય ક્ષેત્રે યોજાયેલ ફીના વર્લ્ડ એક્ટિવિટ્સ અને માસ્ટરની ટિકિટ મળી હતી અને ડોહા ખાતે યોજાયેલ ફિના વર્લ્ડ એક્ટિવિટ માસ્ટર ભારતનું પ્રતિનિધિત્વ કર્યું હતું જેમાં અગિયારમાં સ્થાન તેમણે મેળવ્યું હતું થોડી સેકન્ડ માટે નિશાન ચૂક થઈ હતી ત્યારે આગામી વર્ષે પુનઃ ઇન્ટરનેશનલ સ્પર્ધામાં ભારત માટે મેડલ મેળવવાની ખેવના તેઓ વ્યક્ત કરી છે मेरा नाम गीतांजलि बाबू भटतिल है मैं एक टीचर हूँ एक माँ हूँ और एक गृहणी भी हूँ मैं नौ साल की थी, थी तब से मैं स्विमिंग कर रही हूँ और आज स्विमिंग करते करते मैं इंटरनेशनल तक पहुँच गई हूँ तो इसकी जो कहानी है थोड़ी बड़ी है लंबी है पुरानी भी है मैं नाइनटीन तक नेशनल्स खेली उसके बाद मैंने बंद कर दिया स्विमिंग करना उसके बाद यहाँ पे आने के बाद 2014 में मेरे बेटे ने फिर से बोला मम्मा आप फिर से क्यों नहीं स्विमिंग करते हो इतना अच्छा आप स्विमिंग करते हो तो फिर मैंने शुरू किया 2014 में मैंने राजकोट में मास्टर्स नेशनल हुआ था उसमें सिल्वर मेडल मिला मुझे तो तब से लेके अब तक मुझे नेशनल्स में कुछ ना कुछ मेडल्स मिल ही रहे हैं फर्स्ट सेकेंड हो ही रही हूँ मैं और इस बार पहली बार मैं क्वालीफाइंग टाइमिंग लेने के बाद मैं इंटरनेशनल के लिए गई दोहा में जो फीना वर्ल्ड एक्वेटिक मास्टर्स हुआ था उसके लिए गई वहाँ मैं इलेवेंथ पोजीशन में आई और वहाँ 203 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था तो वहाँ का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा और आगे उम्मीद करती हूँ कि अगले साल में इंटरनेशनल मेडल्स ये मेरे सारे नेशनल्स के मेडल है तो अगले साल पहला तीन मेडल में से कुछ ना कुछ मेडल तो मेरे गले में होगा उसकी उम्मीद रखती हूँ और आप लोगों से ये उम्मीद करती हो कि प्रे फॉर मी कि मैं तीन मेडल में से कोई एक मेडल तो इंडिया के लिए ले कर आऊँ आप बच्चों को क्या मैसेज देना चाहते हो हाँ बच्चों के लिए गुजरात और पूरे भरूच के बच्चे के लिए मैं बोलूँगी कि आप कोई ना कोई एक फ़िजिकल एक्टिविटी करो फिजिकल एक्टिविटी करने से हम लोग फिजिकली और मेंटली दोनों तरीके से फिट रहता है और मैं बींग अ स्विमर मैं आपको स्विमिंग के लिए इसीलिए बोलूंगी स्विमिंग इज़ अ वेरी गुड एक्सरसाइज आपके इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल ऑर्गन दोनों का ही आपका एक्सरसाइज हो जाता है मेरा एक्चुअली शोल्डर इंजरी हुआ था तो शोल्डर इंजरी होने के बाद मेरा अभी भी हाथ में एक प्लेट है और नौ स्क्रूज है उसके साथ ही मैं स्विमिंग कर रही हूँ और स्विमिंग के वजह से ही मेरा हाथ घूम रहा है और जब मेरा एक्सीडेंट हुआ था तभी मेरी एक फ्रेंड ने मुझे बोला था कि तुम्हारी स्विमिंग खत्म हो गई तो मुझे वो बात थोड़ी लगी दिल पे लगी तो मैंने फिर से चैलेंज के हिसाब से लिया और उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ मेरे फिज़िकल जो ऑटोपेडिक डॉक्टर है सर्जन उन्होंने जो अच्छा सर्जरी किया डॉक्टर संतोष और दूसरा जो मेरा एक्वा फिटनेस और फिजियोथेरापिस्ट है पुणे के सन हॉस्पिटल से उन लोगों का उनके वजह से एक साल के अंदर मैं फिर से कंपटीशन में आई और नेशनल्स में फिर से मुझे सिल्वर मेडल मिला